शूर्पणखा ने रावण को कौन सी नीति का उपदेश दिया? मानस पर आधारित। यह लेख के रचनाकार श्री ब्रह्मेश्वर नाथ मिश्र जी महाराज हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही धार्मिक एवं पौराणिक कथाओं का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। शूर्पणखा ने रावण को कौन सी नीति का उपदेश दिया? इसका उत्तर है, यह प्रसंग मानस के अरण्य कांड में आया है। जब खरदूषण का वध हो गया और शूर्पणखा व्याकुल होकर रावण के पास गई और रावण को नीति का पाठ पढ़ाते हुए भड़काने लगी। कहती है, करसी पान सोवसी दिनु राती, अशुद्धि नहीं तव सिर पर आराती। राजनीति बिनु धन बिनु धर्मा, अहरहि समर पे बिनु सत्कर्मा। विद्या बिनु विवेक उपजाए, श्रम फल पढ़े किए अरु पाए। संगत जाति कुमंत्र से राजा, संगत जति कुमंत्र से राजा। मानत ज्ञान पानते लाजा, प्रीति प्रणय बिनु मद ते गुनी। अनासहि बेगी नीति यस सुनी। शूर्पणखा रावण को फटकार कर कहती है कि शराब पी लेता है और दिन रात पड़ा सोता रहता है। तुझे खबर नहीं है कि शत्रु तेरे सिर पर खड़ा है। नीति के बिना राज्य और धर्म के बिना धन प्राप्त करने से, भगवान को समर्पण किए बिना उत्तम कर्म करने से और विवेक उत्पन्न किए बिना विद्या पढ़ने से परिणाम में श्रम ही हाथ लगता है, अर्थात परिश्रम व्यर्थ चला जाता है। और आगे कहती है कि विषयों के संग से सन्यासी, बुरी सलाह से राजा, मान से ज्ञान और मदिरापान से लज्जा नष्ट हो जाती है। भाव यह है कि अगर सन्यासी विषय भोग में लीन हो गया तो उसका सन्यास नष्ट हो जाता है, और राजा को अगर मंत्री बुरी सलाह देने लगे तो राजा सहित राज्य का नाश हो जाता है। अगर मान मिलने लगे तो मनुष्य अहंकारी हो जाता है और उसका ज्ञान मिट जाता है। उसी प्रकार मदिरापान से लज्जा नहीं रह जाती। शराबी मदिरापान कर कहीं भी गिरकर होशो हवास खो देता है, उसके अंगों से वस्त्र उघर जाते हैं। आगे कहती है कि नम्रता के बिना, नम्रता न होने से प्रीति नहीं रह पाती, और मद अहंकार से गुणवान शीघ्र ही नष्ट हो जाते हैं। अंत में फिर कहती है, रिपुरुज पावक पाप प्रभु अहि गनियन छोट करी, अर्थात शत्रु रोग, अग्नि, पाप, स्वामी और सर्प को छोटा नहीं समझना चाहिए। इन्हें अगर छोटा समझा जाए
तो समय पाकर एक भयंकर रूप ले लेते हैं। इस प्रकार शूर्पणखा ने रावण को नीति का उपदेश दिया। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगली रोचक जानकारी, कहानी एवं कविता के साथ। तब तक के लिए जय सिया राम।